सो गाइस, वेलकम टू टेडी बॉय केडीजी चैनल पे आप लोग को स्वागत करते हैं। सो गाइस, हमारा ये न्यू चैनल है। तो गाइस, आज का ब्लॉग होने वाला है, अनबॉक्सिंग वाला ब्लॉग। सो गाइस, हमारा टेडी बियर भी आ चुके हैं इधर, हमारा ये टेडी बियर भी आ चुके हैं। तो गाइस, आप लोग को अभी हम अनबॉक्सिंग करके दिखाते हैं। ओह माय गॉड, पहली बार फर्स्ट टाइम देख रहा हूँ इसको। ओह माय गॉड, कैसा है देखो, अच्छे से देखो भाई कैसा है। उसको हम अभी अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो चलो देखते हैं कैसा कैसा है। एक्सपीरियंस भी नहीं है, कभी भी नहीं खरीदा था इसको, ऑर्डर नहीं किया था। तो हमारा अनबॉक्सिंग अभी स्टार्ट हो चुका है। ये है सेट मुंडी। A few moments later. So guys, ये था हमारा, अब इसको ऐसे पहनना पड़ता है। क्या करेंगे? 2000 years later. ठंडे के दिन में इसको पहन के सोने में बहुत मजा आएगा। Ha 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 ha!